अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो फार्मा गाइडलाइन चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नई से नई वीडियो है वो आपको मिल सके। आज जो प्रोडक्ट मैंने सेलेक्ट की है वो सर्दियों में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। कफ़ सिरप है, डिफरेंट टाइप के मैंने इसमें कफ़ सिरप लिखे हैं। देखिए, कफ़ सिरप का काम होता है कि खांसी होती है, इचिंग होती है, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा खांसी होती है। इसमें ये डिफरेंट टाइप के जो पाकिस्तानी ब्रांड है मैंने शो किए, जो बहुत ज़्यादा चलते हैं ना। इसमें कफ़ सिरप 2 किस्म के होते हैं। एक तो वो कि जिसमें खुश्क खांसी हो और आपको बलगम बाहर ना आ रहा हो, तो उसमें जो है वो हाइड्रोलिन प्लेन जो है यूज़ किया जाता है। और जिसमें देखिए बहुत ज़्यादा अगर सीना ख़राब होता है और कफ़ बार बार नज़ला हलक में गिर रहा होता है तो उसमें DM के नाम से यूज़ किया जाता है। तो 2 टाइप के अभी तक आते हैं और आजकल आईवी लीफ के नाम से हर्बल हैं। वो जितने भी कफ़ सिरप हैं वो हर्बल हैं, वो सेफ़ होते हैं, उसमें नींद नहीं होती। इनमें कहीं कहीं कफ़ सिरप में नींद भी मौजूद होती है, जिसको पीने से आपको तो पूरा दिन थोड़ा सा सुस्त सा गुज़रता है। और ख़ाली कफ़ सिरप से आपकी खांसी कभी ख़त्म नहीं होती है, आपको एंटीबायोटिक लेनी पड़ती है, वो डॉक्टर आपको सजेस्ट करता है। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।